सर ये सवाल एक मौसू हुआ है कि औरत की हुकुमरानी हराम है क्या इस्लाम में औरत क्या किसी मुल्क की सदर या कोई हुकुमरान नहीं बन सकती अच्छा औरत की हुक्मरानी के बारे में सवाल मौसू हुआ कि औरत को हुकुमरान बनाना ये हराम है ये फतावे बड़े मशहूर हैं और ऐसे लोगों की तरफ़ से भी फ़तावे आते हैं कि जो बड़े सेंसिबल समझे जाते हैं इंटेलेक्चुअल लेवल के ऊपर उनको शुमार किया जाता है बड़े दानिशवर, बड़े दानिशमंद होते हैं उनकी तरफ से भी ये सुनने में आता है लोगों में बड़ा मशहूर है इसका बड़ा चर्चा किया गया है कि भाई औरत की हुक्मरानी ये हराम है पूछें क्यों हराम है पूछिए उन लोगों से क्यों हराम है भाई किसने हराम करार दिया कोई एक रिवायत जिसमें हराम का लफ्ज़ आया हो कहीं नहीं मिलेगा एक सिंगल रिवायत मिलती है वो बुखारी के अंदर वो रिवायत भी ऐसी है कि चार रिवायतें शायद मैंने पहले भी तस्कर किया है कि हसन बसरी की चार रिवायत के ऊपर बुखारी के इश्काल है लोगों ने कहा है कि हसन बसरी का समा अभी बकरा से साबित ही नहीं है और उन चार रवायात में से एक रिवायत ये आती है कि लई युफ लिहा वल्लव अमरम इमरातन यही तकरीबन अल्फाज होंगे उसके अंदर कुछ अल्फाज में तब्दीली भी है किसी रिवायत में कि वो कौम कामयाब ही नहीं हो सकेगी कि जो अपने मामलत में अपने अमर में अपने चीज़ों के अंदर किसी औरत को वाली बना दे हुमरान बना दे ये कामयाबी होने या ना होने के बारे में ख़बर है हुक्म नहीं है आपने इसको लोगों में हुक्म की सूरत में बयान किया हुआ है कि औरत की हुक्मरानी नाजायज़ है हराम है कोई औरत हुकुमरान नहीं बन सकती करते रहें ये बातें औरतें हुकुमरान बनती चली आई हैं और बनती चली आएंगी आपकी ये सारी बातें यहीं रह जाएंगी नहीं चलेगी आपकी ये बात जो भी अपने अंदर किसी चीज़ की सलाहियत को पैदा कर लेगा वो अपनी सलाहियत की बुनियाद पर दर्जा हासिल करके रहेगा ये अल्लाह का कानून है अल्लाह ने बयान फरमाया है वलीकुल्न दरा मिमा आमिलु हर किसी के लिए दर्जे उसके अमल की बुनियाद के ऊपर हैं आपके कहने की बुनियाद पर कोई अमल कोई दर्जा हासिल कर ले ये मुमकिन नहीं है ख्वा ख़वा उस रवायत को पेश करके लोगों पर हराम करिए फतवे लगाना शुरू कर दिए कि भी औरत जो है ना वो हाकिब नहीं बन सकेगी क्योंकि इस रिवायत में आया है आप पहले उस रिवायत की सनदी हैसियत को ज़रा साबित तो कर दें आप ज़रा चेक तो कर लीजिए जो मैं बता रहा हूँ कि ये उन चार रिवायत में से आता है जिसमें हसन बसरी के समा अभी बकरा से साबित ना होने के ऊपर लोग दलील देते हैं ये मैं रिवायात के एतबार से बता रहा हूँ रिवायात की सनत के एबार से हसन बसरी वो रावी हदीस हैं कि जिनको हदीस के अंदर मुदलिस शुमार किया जाता है कि जो रिवायात के अंदर रावी को छुपाने का मजमूम फेल अंजाम दिया करते थे इनकी रिवायात जो समा के साथ भी हों तब भी वो ही गिरदानी जाएंगी क्योंकि किसी ने तो यहाँ तक भी कह दिया है कि ये जान बूझ कर छुपाया करते थे यानी तदलीस किया करते थे वो तदलीस की भी सबसे बदतरीन किस्म तस्वीर वो अंजाम दिया करते थे तो सनत के अतबार से तो बिल्कुल बातिल है हुक्म इसके अंदर मौजूद नहीं है ख़बर इसके अंदर मौजूद है और ख़बर भी आप देखिए कि ये इतनी मशकूक ख़बर है कि मुशाह के ख़िलाफ़ है लिखा हुआ है कि कोई कौम कामयाब नहीं हो सकेगी जिसने अपने मामला का वाली औरत को बना दिया हम तो हर रोज़ मुशाह करते हैं कामयाब कौमें मौजूद हैं जिनकी हुकुमरान औरतें थीं औरतें हैं और औरतें रहेंगी उठाइए तरह इस दुनिया के अंदर जितनी भी आपके पास तारीख़ मौजूद है इस दुनिया की आप उठा लीजिए कामयाब औरतें गुजरी हैं जिन्होंने हुक्मरानी की है आपकी बरे सग़ी की तारीख़ के अंदर भी तो रज़िया सुल्ताना के नाम से ख़ातून का नाम बड़ा ही मशहूर है आपके इस मौजूदा ज़माने के की अंदर कितने मुल्क हैं जहाँ पर औरत की हुक्मरानी है और कामयाबी से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं बेहतरीन तरीके से लेके चल रही है सलाहियतें हैं जो उसको इस मकाम तक पहुँचा रही हैं आप उठाइए कुरान को कुरान में मलिका सभा का, का जिक्र कितनी कामयाब औरतों में कुरान ने भी उसका तस्करा करना मुनासिब समझा ताकि लोगों के लिए दलील बन जाए आप कह रहे हैं कि औरत कामयाब नहीं हो सकेगी औरत की वजह से कौम कामयाब नहीं हो सकेगी इस सबा के तस्करे में जाकर पढ़िए लोगों ने उनके ज़माने के साथियों ने क्या बात की थी वो उन्होंने कहा था अफतूनी फ़ी अमरी माँ कुंत क्वाति आतन अमरा अमरन हत्ता तशदन मुशावरत किया करती थी इतनी सलायतों वाली थी कि तुम मेरे साथ बैठ कर मुशावरत करो मैं तुम्हारे साथ मुशावरत करके ही अंजाम देती हूँ फैलों को उन्होंने कहा था कौलू नहनु उलू कुवतिन व उलु बसिन शदीद हम तो बड़ी ही कुवत वाले और बड़ी सख्त पकड़ वाले लोग हैं किसकी हुक्मरानी में थे वो लोग मलिकबा खातून कैसे कामयाब थी वो कौन मुशाह सबित करते जिस रिवायात का बातिल होना उस रिवायत के बातिल होने में क्या शक बाकी रहेगा आपको मैं तो सनत के बादलान की बात कर रहा हूँ सनत का बातिल होना भी साबित कर रहा हूँ आपको तो मुशाह हकित कर देंगे कि इसके मतन भी बातिल है हो गया बतन मतन बातिल कुरान की एक ही आयत से एक ही मकाम से मलिकबा अल्ला के वूल के नबूबत से कबल का जब ज़माना बयान करते हैं तो क्यों भूल जाते हैं कि आप उनकी पहली जोजा पहली बीवी जिनका नाम आप खदीजा बताते हैं उनको कामयाब ताजर के तौर तो पर आप ही पेश करते हैं ना ताजिर कौन होता है और कामयाब कौन होता है वो कि जिसके पास जिसके अंडर में ऐसे बाहत अफराद हों कि जिनके ऊपर वो हाकिम जब आप हाकिम की बात करेंगे ना तो वो उस रिवायत में वल्लव अमरहम के अल्फाज आए हैं कॉमन नाउन आया है आम बात हो रही है तो फिर तो मैं हर लेवल पे लेके जाऊंगा तो कामयाब ताजर तो आप खुद पेश करते हैं तो कामयाब ताजर तो वह हैं कि जिनके मातहती में निज़ाम चल रहा हो जब वो कामयाब ताजिर कहलाने के हकदार ठहर सकते हैं कोई भी हो वो रिवायत जो आप बयान कर रहे हैं लिहा है, वो तो यहीं से बातिल करार पाती है वो कैसे आप साबित कर सकते हैं हराम होने का फतवा उसमें हराम होने का जिक्र ही नहीं वो तो ख़बर है ख़बर को हुक्म बना के पेश कर देते हैं हुक्म को ख़बर बना कर पेश कर देते हैं कुरान के अंदर भी यही किया मैं एक दफ़ा बयान कर रहा था एक तफ्ली क्लास के अंदर मैं यही कह रहा था उनसे कि कुरान में फ़ेल मुदार वर्क सीगयाँ हैं उनको फ़ैल बना कर पेश कर दिया कुलना यारम ये तो फ़ैल मुदारे के सीगे हैं व्लमिनना वह फ़रूज हन्ना कह दीजिए मोमिन औरतों से कि वो अपनी नज़रों को नीचे रखें ये तर्जुमा करते हैं उसमें फेले मुदारे के सीखे थे उसको फेले अमर बना दिया इम्पेरेटिव बना दिया उनको वर्क को हुकुम के सीधे मिलेगा अपनी मर्जी से किसी भी हुक्म को हुक्म बना देते हैं और किसी भी वर्क को जो है खबर को आप फेले अमर बनाकर पेश कर देंगे अभी आप इनसे अरबी ग्रामर की बहसी करना शुरू करें इनसे सीखना शुरू करें तो ये आपको हतमी दलील देंगे कि, कि फैले अमर अलग होता है और फेले मुदारे या फेल मादी अलग होता है वर्ग अलग होता है इंपेरेटिव सेंटेंस अलग होता है जिसमें हुक्म दिया जा रहा होता है तो इसमें तो हराम हरामकारी का कोई फतवा लगना ही नहीं चाहिए था खाम औरतों को उनके मकाम से नीचे गिराने की कोशिश के अंदर इतना ज़्यादा बुलंदी पर चले जाते हैं कि कोई भी मौका हाथ से जाने नहीं देते और उनको मालूम है कि सबसे गहरी चोट मजहबी चोट है इनको अल्लाह और उसके रसूल के नाम से चोट पहुँचाएँ ताकि ये हमारे सामने जहनी तौर पर नफसयाती तौर पर अपने आप को छोटा महसूस करना शुरू कर दें ये नस्याती चोट पहुँचाते हैं जब ये अल्लाह और उसके रसूल का नाम बयान करके आपके सामने कोई झूठी बात पेश करते हैं या आपके ऊपर नसियाती चोट पहुँचाने की कोशिश करते हैं तो आप किसी तरीके से अपने आप को उनके मुकाबले में कम तर महसूस करना शुरू कर दें वो बेचारी औरतें महसूस करना शुरू कर देती हैं उनके मुकाबले में अपने आप को बहुत मामूली गुमान करना शुरू करती हैं एक दफ़ा मैंने तस्करा किया था और वो वाली वीडियो मैंने लगाई थी तो एक खातून का मेरे पास मैसेज भी आया था कि आपने ऐसी बात कर दी है लेकिन ये अक्सर की बात है मैं जनरल बात कर रहा हूँ औरतों का इन्होंने जहन में यही बिठा दिया है कि तुम्हें किसी तरीके से अपने आप को बना सवार के किसी भी तरीके से ऐसे मर्दों को लुभाना है कि वो आपकी तरफ़ रुबत हासिल कर सकें ताकि आप अपनी ज़िंदगी को अच्छे तरीके से गुजार सकें उनकी हाकमियत के अंदर उनकी महाकुम बनकर हर वक्त औरतों के जहन में ये बिठा हुआ है तुम्हें तो खूबसूरत बन के दिखाना है उनको ताकि वो तुम्हारे सामने ललचाते फिरें तुम्हारे लिए हर किस्म की तग्दो करने में कोई भी कसर ना छोड़ें यही सिखा रहे हैं हमारे माशरों के अंदर भी तो यही सिखा रहे हैं औरतों के जहन में यही बढ़ दिया है ताकि वो औरतों को मर्दों का जो है वह तोज्जो को हासिल कर लें किसी तरीके से इस तरीके से उनको नीचे करने की कोशिश की जाती है घर के अंदर माँ का हुक्म नहीं चलेगा बाप का हुक्म चलेगा वजह वो तो मैं पहले बयान कर चुका हूँ ना बाप का हुक्म चलेगा कमाता है पैसे लेके आता है जो पैसा लेके आता है उसका हुक्म चलता है कुछ दिन के बाद बच्चे बड़े हो जाते हैं तो बाप भी बच्चों के अंडर में आ जाते हैं असल चीज़ पैसे कमाने की सलाहियत है बस बच्चे बड़े हुए बाप बाप बच्चों के अंडर में फिर बाप की नहीं चलती बच्चों की चल रही होती है उसी जगह पे अगर बेटी कमाने लग जाए तो बेटी की चलेगी वो चीज़ तो ख़ैर पैसे की तरफ जाती है सारा इकनॉमिक है जिसके पास माल ज़्यादा होगा उसकी ही बात के अंदर वजन पाया जाएगा ये तो हर जगह पाया जाता है इस चीज़ को तो घर के अंदर भी औरत को हाकिम करार नहीं दिया जाता हर जगह पे औरत की हाकमियत को ख़त्म करने के लिए यही रिवाज पेश कर दी जाती है पूछा जाए कि मस्जिद में नमाज़ की अदायगी के लिए कभी आपने किसी औरत को इमाम बनाया बनाया कभी आपने अजान देने के लिए किसी औरत को इस खिदमत के लिए फ़ॉज़ किया है कि आप इस मनसब पर फाइज हो जाइए अजान की आवाज़ को अपने अल्फाज में बुलंद कीजिए अपनी ज़बान से नहीं किया क्यों आपके जहन में क्या है क्या आपने औरत की आवाज़ को पर्दा करार दिया है कहीं नहीं लिखा औरत की आवाज़ पर्दा तो फिर आपने क्यों उसको अजान जिसको आप इतनी बड़ी नमत करार देते हैं कि जो अजान देता है वो जन्नत को हासिल करने के लिए बिल्कुल हकदार करार पाता है वो बुखारी की एक रिवायत मैंने सुनी भी है कि आज ही यह यहाँ अजान की आवाज़ दे तरह करिए इसकी गवाही जो है ना वो जन्नत में मिलेगी आपको पता नहीं ऐसे कुछ अल्फाज है मुझे अल्फाज सही तरह याद नहीं आ रहे मुझे याद नहीं आ रहा जो बार बार पढ़ने वाला है तो रावी को क्या याद आएंगे जिसने एक दफ़ा सुना होगा तो आपने अजान से भी उसको दूर रखा हुआ आपने फिर मस्जिद में इमामत से उसको हटा दिया कि मर्दों की इमामत नहीं कर सकती मर्द जो हैं वो इमामत के अहदे पर फायद रहेंगे औरतें बिल्कुल पीछे जाके खड़ी हो जाएंगी क्योंकि वो पीछे हैं मर्द के मुकाबले में उनकी कोई हैसियत नहीं है ये सब रवायात से ही बयान किया जाता है वन लेके आए ना आगे इमामत के लिए औरत को आगे खड़ा करें बने आपकी इमाम घर के अंदर भी औरत को यही किया हुआ है नेगा के मामले के अंदर भी औरत के वली का मामला आता है तो उस वहाँ भी उसकी हाकिमत को चैलेंज किया जाता है कि ये अपनी हाकिम कैसे बन सकती है ये अपना फैसला कैसे कर सकती है इसका फैसला करने वाला कोई ना कोई मर्द ही होना चाहिए वहाँ भी उसकी हाकमियत को चैलेंज किया जा रहा होता है किसी डिपार्टमेंट में अगर किसी औरत के अंडर में कोई शख्स काम कर रहा होता है दिल में कोड़ा होता है कि ये मेरे ऊपर हाकिम कैसे बन गई मैं इसके फैसले को कैसे मीनूान तस्लीम कर लूँ अगर मैंने इसके फैसले को मीनूान तस्लीम कर लिया तो मेरी मर्द होने पर चोट पड़ना शुरू हो जाएगी मेरी मर्दानगी पर वार हो जाएगा अगर मैंने इसकी बात को तस्लीम कर लिया है इसको तो मेरे अंडर में रहना चाहिए मातहती में रहना चाहिए ये मुझसे ऊपर वाले अहदे पर फ़ाइज कैसे हो गई है ये मैं आपको वो बता रहा हूँ बातें जो हकीक़त हैं लोग अपने ऐसे बोसिस जो लेडीज़ हैं उनकी बुराइयाँ इसी अंदाज़ में कर रहे होते हैं यही अल्फाज कह के, के कह रहे होते हैं इसकी क्या हैसियत है तो मर्द के नीचे आने वाली है मैंने ये अल्फाज सुने हैं इसको आप वलगर में ले जाइए या किसी चीज़ में भी ले जाइए हर कैटेगरी में रख के ये बोलते हैं तो मर्द के नीचे रहने वाली है ये ऊपर कैसे आ गए हमारे इसकी बातों में इसके फैसलों में दम कहां से आ गए तो नाकिस अकल है मैंने अपने साथ काम करने वाले कुलीग से ये बातें सुनी हैं वो भी यही कह रहे होते हैं आपने भी सुनी होंगी ये वो बातें हैं जो मुआशे में राइज है कोई नई बातें नहीं बता रहा हूं आप भी सुनते आ रहे हैं आप भी करते होंगे और क्यों करते होंगे क्योंकि आप उसको अपने से कम दर्जा और कम तरीन समझते होंगे बदतरीन समझते होंगे लाइए कोई रिवायत पेश करें इसमें हराम हरामकारी के फतवा हो कि हराम है औरत को हाकिम बनाना उस रिवायत को ख़बर को हुकुमान ला के पेश कर दिया हराम हरामकारी के फतवा खुद से जुड़ दिया क्या जा रहा है हरा हरामकारी के फतवा देने में मैंने कहा ना बड़े बड़े जो तो सेंसिबल समझे जाते हैं जो इंटेलैक्चुअल लेवल के समझे जाते हैं उनकी जबानों से मैंने ये अल्फाज सुने हैं कित की हुक्मरानी हराम है कौन हराम करा दे रहा है भाई बताएं ना वो रिवायत पेश करें आप तो लोगों को मैंने देखा कुरान पकड़ के लोगों को इस्लाम की तरफ लेके आते हैं लोगों को कुरान का लालच दे के मैं सो कहूँगा इस्लाम की तरफ लेकर आते हैं मुसलमान बनाते हैं और सबसे पहले जो इस्लाम की बात करते हैं वो गैर कुरानी होता है कि कलमा पढ़ के इस्लाम कबूल करो कहीं कुरान में नहीं लिखा हुआ उन लोगों तक को मैंने सुना है कि वो कहते हैं कि ये जो औरत की हुक्मरानी है ना वो हराम है और वो जिस जगह जाते हैं वहाँ औरतें हुकुमरान होती हैं उनको बुलाती हैं अपने मुल्कों के अंदर स्टेट गेस्ट की हैसियत से वहीं जाके ये बातें बयान कर रहे होते हैं लोग तो थोड़ा सा अपने अंदर इस चीज़ का मादा रखने की ज़रूरत है कि आप अगर किसी के अंडर में हैं और वो आपकी मुखालिफ जिन्स हैं तो आप कोई छोटे नहीं हो जाएंगे आप किसी ना किसी के अंडर में काम कर ही रहे होते हैं वैसे भी खवा उसके बारे में ये बुक्स फैलाना शुरू कर देना अपने आप को ऊपर रखने की कोशिश करना हम तो ऊपर ही रहेंगे हम तो मर्द हैं तो ना तो वो रिवायत सन्त के से साबित है ना हकीकत का मुकाबला करने की उसके अंदर ताक़त है कुरान ने तो मलिका सभा का तस्करा करके वैसे ही उसको बातिल कर दिया आपने भी तारीख़ से बातें बयान करके उसको बातिल कर दिया और तारीख़ में पता नहीं कितनी कामयाब औरतों के बारे में आप तस्करे बयान कर रहे होते हैं कि फूलों औरत तो बहुत कामयाब थी उसने कामयाबी से हुकूमत को चलाया यहां आके आप रिवायत को लेकर आंखों को रख लेते हैं ये नहीं समझते हैं कि रावी का कौल है ये अल्लाह के रसूल की बात नहीं है आप पहले इस चीज़ को तो… जो पेशे नजर रखें ना आप खवा उस चीज़ को बोलते हैं कि नहीं अल्लाह के रूल फरमाया नहीं भाई अल्लाह के रसूल ने नहीं फरमाया ऐसा अल्लाह के रसूल ने नहीं फरमाया ये रावी का कौल है रावी कह रहा है इस बात को पेश नजर रखें ऐसी कोई बात नहीं है औरत हो या मर्द हो जो भी हाकमियत की साहहीत रखता है जो भी मामला को बेहतर अंदाज़ में ले चल सकता है वो पूरे अख्तियार रखता है कि उसको किसी बड़े मनसब पर फाइज किया जाए वो मनसब को देखा जाए कि हाँ वो सही तरीके से उसको पूरा कर रहा है तो वो उसके ऊपर फाइज रहे नहीं कर रहा है तो उसको उहदे से माजूल कर दिया जाए ये दुनिया का दस्तूर है इसमें मर्द औरत की तफरीक कहाँ से आती है ख्वा ख़्वा आप लोगों ने पैदा कर दी है इस बात को आप समझ लीजिए अच्छी तरीके से ऐसा कोई कुरानो कुरान में हुक्म नहीं है ना ही किसी हदीस में हराम होने का फतवा लगा है ये लोगों ने अपने फतवे खुद जारी किए ताकि खुद मनसब पर फाइज रहें और मुस्त पर कायम वदायम रहें